ये मशीन 2 साल पुरानी है, पर स्पिन के दौरान आप देख रहे हैं इसमें कितनी भयंकर आवाज़ आ रही है। आइए देखते हैं इसके पीछे का कारण। ये आप देख रहे हैं, इसमें ट्रांसपोर्टेशन बोल्ट लगे हुए हैं। तो कस्टमर इसे पिछले 2 साल से यूज़ कर रहे हैं इस मशीन को, लेकिन इसके ट्रांसपोर्टेशन बोल्ट जो हैं वो खोले ही नहीं गए थे, जिसके पीछे का कारण ये जो आप आवाज़ सुन रहे थे। तो अभी मैंने इसके ट्रांसपोर्टेशन बोल्ट्स को खोल दिया और मैं इसे हिलाकर देख रहा हूँ कि ये इसके शॉकर्स बिल्कुल ठीक है अभी। तो अभी मैं इसे बस चलाकर देख लूँगा। तो चलिए करते हैं इसका टॉप पैनल फिट। टॉप पैनल फिट कर दिया मैंने और ये देख रहे हैं आप, मशीन बिल्कुल स्मूथली वर्क कर रही है और अभी इसमें किसी भी तरह की आवाज़ नहीं आ रही।